दोस्तों आज का टॉपिक है सूखी खांसी। बहुत सारे लोगों को ऐसा होता है कि वो काफ़ी सिरप, काफ़ी टैबलेट, काफ़ी एंटीबायोटिक का भी यूज़ कर लेते हैं, लेकिन फिर भी उनकी खांसी ठीक नहीं हो पाती है और वो काफ़ी दिनों से परेशान होते हैं एलोपैथ, होम्योपैथ खाते-खाते। और इस खांसी में कुत्ते जैसी खांसी होती है, भों-भों की सूखी खांसी होती है और आवाज़ के साथ ऐसा ही होता है खांसी में। तो इस खांसी को ठीक करने के लिए होम्योपैथ में बहुत अच्छी दवा है। ये कभी-कभी शाम के समय या रात के समय बढ़ भी जाती है। बेड पे जैसे सोने जाते हैं, तो जैसे बेड पे लेटते हैं खांसी बढ़ जाती है, उठ कर बैठते हैं तो थोड़ा कम हो जाता है। तो इसमें आपको होम्योपैथ की एक मेडिसिन है जिसका नाम है स्पोंजिया। स्पोंजिया आपको 30 पोटेंसी में लेना है और इसका यूज़ दिन में आपको 4 बार करना है, 4-4 बूंद करके। आप देखेंगे 10 दिन, 15 दिन के प्रयोग से ही आपकी जो सूखी खांसी थी, ये पूर्ण रूप से ठीक हो गई।